ठीक है, तो मैं ये बोल रही हूँ कि फीवर को ठीक करने की जरूरत नहीं होती है। सबसे पहले इस बात को ध्यान से सुने, ठीक है। अब फीवर को ठीक करने की जरूरत नहीं होती है तो उसके लिए उपचार की भी जरूरत नहीं पड़ेगी फिर, ऐसा है। चलो मैं प्रोसेस बताती हूँ क्या है। प्रोसेस सिंपल सा छोटा सा है, छोटी सी बात है कि फीवर बॉडी में तब आता है जब बॉडी में कहीं इन्फेक्शन या एलर्जी हो। जो भी जब भी बॉडी में इन्फेक्शन होता है, किसी भी इन्फेक्शन को मारने का सबसे अच्छा तरीका है कि टेम्परेचर हाई कर दो। अगर टेम्परेचर हाई हो जाएगा तो वो इन्फेक्शन अपने आप मर जाएगा, काम करना बंद कर देगा और बॉडी ठीक हो जाएगी। तो बॉडी कैसे टेम्परेचर हाई करेगी? गैस थोड़ी ना जलाएगी जाके कि चलो बॉडी के अंदर थोड़ी गैस जला देते हैं, या लाइटर ऑन कर देते हैं, गीजर ऑन कर देते हैं, ऐसा तो नहीं होगा। तो क्या होगा, बॉडी का जब भी टेम्परेचर हाई होता है, उस वायरस को मारने के लिए, उस इन्फेक्शन को मारने के लिए, तो उसे हम कहते हैं फीवर। समझ में आ रहा है? बॉडी का मैकेनिज्म है, वो बॉडी के फाइट करने का तरीका है कि चलो बॉडी में कुछ एक्स्ट्रा घुस आया है, उसको मार के बॉडी से निकालो। तो मार के निकालने के लिए बॉडी का टेम्परेचर हाई करो ताकि वो ऐसे ही मर जाए, ठीक। वो है फीवर। आप बताओ, क्या उसे ठीक करने की जरूरत है? नहीं, फीवर की दवाई तो लेनी ही नहीं चाहिए। जो लोग भी फीवर के लिए किसी भी प्रकार की दवाई लेते हैं, पैरासिटामोल लेते हैं, वो अपनी बॉडी के साथ जादती कर रहे हैं। तो फीवर की दवाई नहीं लेनी चाहिए। प्रॉब्लम सिर्फ यहाँ है कि जब फीवर चढ़ता है उससे दिक्कत नहीं है, फीवर जब सर पे चढ़ता है उससे दिक्कत है, ठीक है। क्योंकि हमारे ब्रेन की प्रोसेसिंग हमारी बॉडी से अलग होती है। हमारा जो ब्रेन होता है उसमें इलेक्ट्रिसिटी होती है, पता है ये सभी को? नहीं पता है तो जान ले, हमारी बॉडी के जो सेल्स हैं उन्हें न्यूरॉन्स बोलते हैं, और वो इलेक्ट्रिसिटी के बेसिस पे काम करते हैं। बाकी जो पूरी बॉडी है वो बिना इलेक्ट्रिसिटी के काम कर रही है। तो यहाँ पर जब टेम्परेचर हाई होगा तो वो बिगड़ जाएगी बात। क्यों? क्योंकि शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। अब इलेक्ट्रिसिटी है तो शॉर्ट सर्किट भी हो जाएगा, ठीक है। इन चीजों के बारे में डिटेल में जानना हो तो जाके गूगल कर लीजिएगा, ये सारी फैक्ट्स मिल जाएंगे। अन्यथा मैं आगे आने वाले टाइम में एक एनर्जी अमृत संजीवनी बायोलॉजी एनर्जी करके एक क्लास कराने वाली हूँ, जिसमें हम बॉडी के सिस्टम्स पे बात करेंगे, कैसे काम करते हैं डिटेल में। तो जो लोग उसको करना चाहेंगे कर लेंगे, अदरवाइज गूगल पे सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। पर गूगल से आप डॉक्टर नहीं बन जाएंगे, इस चीज का ध्यान रखेंगे, ठीक है। पता चला दवाइयां ववाइयां लिखनी शुरू कर दी कि अब तो गूगल से मुझे ये सब पता चल गया है कैसे काम कर रहे हैं, लाओ दवाइयां भी लिख देते हैं। ये मत करना, ओके। चलो, तो अब हम बात कर रहे थे फीवर की। तो फीवर को नहीं ठीक करना है, प्रॉब्लम कहाँ है? इन्फेक्शन, ठीक है। तो अगर आप दवाई भी ले रहे हैं तो आप इन्फेक्शन की लो, फीवर की मत लो। फीवर को ठीक करने से क्या किया आपने? बॉडी लड़ रही थी, आपने उन्हें शांत करके बैठा दिया, तो इन्फेक्शन और बढ़ेगा, कम नहीं होगा, ठीक है। अगर सर पे चढ़ रहा है तो पहले के समय में बहुत अच्छा तरीका था, पट्टी करते थे ठंडे पानी से, बर्फ के पानी से, वो कर लो। मेरा सिंपल सा तरीका है जो सबको सूट नहीं करेगा, तो ये मत बोलना शिवप्रिया दीदी ने बोला था। अगर ऐसा कोई बोलते हुए मिल गया तो मुझसे बुरा कोई भी नहीं होगा। पर मैं क्या करती हूँ, मैं जाके सर धो लेती हूँ। पर ये सबको सूट नहीं करता है, तो अगर आपको सूट करे तो आप कर लेना, ठंडे पानी से जाके सर धो लो, सर से बुखार उतर जाता है। मेरे लिए वर्क करता है, पर सबको नहीं वर्क करेगा। अगर किसी को बहुत ज्यादा सर्दी जुकाम है और बहुत ज्यादा कंजेशन है हार्ट लंग्स में, वो लोग ऐसा बिल्कुल ना करें, बिल्कुल भी ना करें, ठीक है। मैं तो जुकाम में आइसक्रीम भी खा लेती हूँ। अब आप बोलोगे शिवप्रिया जी ने बोला था आइसक्रीम खाने के लिए, ऐसा शिवप्रिया जी ने बिल्कुल नहीं बोला था। शिवप्रिया जी के लिए अलग चीजें काम करती हैं,
आपको आइसक्रीम, कुछ लोगों को आइसक्रीम से ठीक हो जाता है, क्योंकि आइसक्रीम खाते ही बॉडी का जो टेम्परेचर है वो बढ़ जाएगा उस आइसक्रीम को पचाने के लिए, और जो अंदर का इन्फेक्शन है वो हट जाएगा। इसलिए बहुत सारे लोगों का इन्फेक्शन आइसक्रीम से ठीक हो जाता है, पर ये सबके लिए काम नहीं कर रहा है। ठीक, उसके पीछे भी साइंस है, पर सबके लिए वो साइंस काम करेगी पक्का नहीं है। ठीक, तो अपनी बॉडी और अपने बॉडी के टेम्परेचर, अपनी बॉडी की जो काम करने का तरीका है उसके हिसाब से काम करेंगे। ओके, शिवप्रिया जी ने कुछ नहीं कहा है, शिवप्रिया जी ने सिर्फ इतना कहा है फीवर में दवाई मत खाओ, हल्दी खा लो, गिलोय खा लो, ये सब इन्फेक्शन को ठीक करते हैं। और अगर बहुत ज्यादा सहन से बाहर हो रहा है, सर पे चढ़ रहा है, तो पैरासिटामोल खाओ, छोटे फीवर में बिल्कुल मत खाओ। ठीक है, उससे आप अपनी बॉडी की इम्यूनिटी को कम कर रहे हैं और बॉडी को सप्रेस कर रहे हैं, उसकी जो नॉर्मल वर्किंग है वो आप खराब कर रहे हैं। ठीक है, समझ में आया? आप उसकी उपचार कैसे होगा ये भी सीख ले, सीखना है ना, मतलब कि अभी फीवर ठीक करना ही नहीं, छोड़ो, ऐसा तो नहीं है। चलो, किसको किसको उपचार सीखना है, हाथ जरा खड़ा करो। चलो तब ठीक है, इतने लोगों को तो कम से कम सीखना है, सीखना है, ठीक करना है। चलो हाथ जोड़ लेंगे, मेरे साथ करेंगे। और अगर आपके आसपास किसी को फीवर हो तो उसके लिए कर दीजिए, फीवर या इन्फेक्शन या कोल्ड कफ कुछ भी ऐसा हो उसके लिए कर दीजिएगा, अगर किसी को नहीं है तो अपने लिए कर लीजिएगा। ठीक है, तो हाथों को जोड़ लेंगे, भगवान शिव से प्रार्थना करेंगे, हे देवादिदेव महादेव, हे मेरे गुरुदेव, आपको मेरा प्रणाम है। मैं आपको साक्षी बनाकर अमृत संजीवनी शक्तिपात करने जा रही हूँ। इसके लिए मुझे अपनी दैवीय सहायता और सुरक्षा प्रदान करें। अचूक शक्तिपात हेतु देवदूतों की नियुक्ति करें और मुझे अपनी अमृत संजीवनी ऊर्जा सक्षम माध्यम के जरिए प्रदान करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। हे दिव्य अमृत संजीवनी देवदूतों, आपको मेरा प्रणाम है। आप मेरी भावनाओं से जुड़ जाइए। मैं अमृत संजीवनी शक्तिपात करने जा रही हूँ, इसमें मेरी सहायता करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। हे शिवप्रिया जी की ऊर्जा ग्रिड, आपको मेरा प्रणाम है। आप अमृत संजीवनी ऊर्जा का सक्षम माध्यम बने और मैं अमृत संजीवनी शक्तिपात करने जा रही हूँ, इसके लिए अपनी प्रोग्रामिंग प्रदान करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। ऐसा बोलने के बाद अब हाथों को सामने कर लेंगे, जो भी माला, रुद्राक्ष, ब्रेसलेट जो भी आपके पास है वो ले लेंगे, अमृत संजीवनी वाला, ठीक है, दूसरा वाला नहीं। और अगर कुछ भी नहीं है तो मेरी ग्रिड से बोलेंगे। अभी आप मेरे साथ कर रहे हैं, जो लोग अमृत संजीवनी साधना रोज करते हैं वो 5 लोगों का बिना माला, रुद्राक्ष, ब्रेसलेट के भी कर सकते, 5 बार। चाहे आप 5 लोगों का करिए, चाहे सेम पर्सन का 5 बार करिए, आप 5 उपचार कर सकते हैं। ओके, चलिए अभी कोई भी कर सकते हैं। आप आंखें बंद कर लेंगे और बोलेंगे, हे दिव्य अमृत संजीवनी माला या रुद्राक्ष या ब्रेसलेट, या फिर मेरी ग्रिड से बोलेंगे। ठीक है, मेरे हाथों में अमृत संजीवनी ऊर्जा प्रदान करें मेरे शक्तिपात हेतु। अगर आप किसी और का कर रहे हैं तो बोलेंगे XYZ के शक्तिपात हेतु, जिसका भी कर रहे हैं उसका नाम लेके। आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। फिर बोलेंगे, हे दिव्य अमृत संजीवनी ऊर्जा, मैं आपको ब्रह्मांड में प्रक्षेपित कर रही हूँ, वहां जाकर अनंत गुना विस्तारित हो जाइए, पुनः मेरे ऊपर वापस आए। मेरे आभा मंडल ऊर्जा चक्रों को, रोम रोम को, हर एक ऊर्जा कण को, हर एक सेल को, पूरी फिजिकल बॉडी को क्लीन कर दें। उसमें मौजूद सभी प्रकार की नकारात्मक, दूषित, बीमार, जमी हुई ऊर्जाओं को, समस्त प्रकार के इन्फेक्शन को विखंडित करके उसका निष्कासन करें, पातालीयकरण करें। मेरे सोलर प्लेक्सस के जरिए मेरे पूरे शरीर के हर तरीके से, हर तरीके के इन्फेक्शन को विखंडित करके उसका निष्कासन करें, पातालीयकरण करें। मेरे आभा मंडल ऊर्जा चक्रों को, रोम रोम को, हर एक ऊर्जा कण को, हर एक सेल को, पूरी फिजिकल बॉडी को ऊर्जित करें, उपचारित करें, जागृत करें, स्वस्थ करें, सुडौल करें। मेरे हाथों पैरों के जरिए मेरे शरीर में
ऊर्जाओं को भर दें, मुझे शक्ति प्रदान करें, मेरी इम्यूनिटी को मेरे हार्ट चक्र के जरिए, लंग्स के जरिए बूस्ट कर दें, मेरे शरीर को हर तरीके की विपत्ति से फाइट करने की शक्ति प्रदान करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। मेरे आभा मंडल को मुझे एक अभेद सुरक्षा कवच प्रदान करें, जो अगले 24 घंटे तक मेरे लिए सशक्त रहे, किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जाएं अंदर ना आ सके, सभी प्रकार की सकारात्मक ऊर्जाओं को अंदर बाहर आने जाने का मार्ग प्रदान करे, सभी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जाओं को धरती माँ की मदद से अंदर से निकाल के उसकी ग्राउंडिंग कर दे। इस सुरक्षा कवच में मैं तन से, मन से, धन से सुरक्षित रहूं, स्वस्थ रहूं। ऐसा ही हो, ऐसा ही हो, ऐसा ही हो, तथास्तु। और इसे ब्रह्मांड में डाल देंगे। ठीक है, इससे क्या होगा, जो इन्फेक्शन है वो ठीक हो जाएगा धीरे धीरे करके। जो भी इंसान बुखार में है या किसी भी तरीके से उसकी बॉडी में इन्फेक्शन है, क्योंकि बॉडी उससे इतना ज्यादा फाइट कर रही होती है कि बॉडी वीक हो जाती, वीकनेस आती है, बुखार के बाद भी आती है, सर्दी जुकाम के बाद भी आती है, तो वीकनेस को भी तो ठीक करना जरूरी है, इसलिए इसको करेंगे।